VW की कार्स में रैटलिंग नॉइस फ्रॉम द आर्मरेस्ट इज द मोस्ट कॉमन इशू एंड कंपनी ने पता नहीं किस तरीके से आर्मरेस्ट बनाया। तो टुडे आई गॉट एन आइडिया एंड आई हैव ट्राइड समथिंग न्यू। तो गाइस दिस इज द मोस्ट कॉमन इशू इन VW आर्मरेस्ट कि इसमें से बहुत रैटलिंग की आवाज़ आती है एंड इट्स क्वाइट अनोइंग। 7,000-8,000 का आर्मरेस्ट डलवाने के बाद भी। तो एक आइडिया आया है मेरे पास, तो चलिए ट्राई करते हैं इसे फिक्स करने का। तो जो आवाज़ आती है वो यहाँ से आती है, तो ये दो प्लास्टिक के बीच में कोई इन लोगों ने डैम्पर्स लगाए नहीं है, ये क्लिप से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हमें कुछ ऐसी नुकीली चीज़ें डालनी है और इसको स्टेप बाय स्टेप इसके सारे लॉक्स बिना तोड़े इसको खोलना है। तो वीडियो के साथ थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा बट मैं इसे खोल के दिखाता हूँ। तो गाइस दिस थिंग इज़ हेल्ड बाय सम लॉक्स, नथिंग मोर दैन दैट। दिस आर द लॉक्स जो आपके तोड़ने नहीं है, इसे बिना तोड़े आपको निकालना है। दिस इज़ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और यहाँ पे ये बड़े बड़े सेम गोज़ टू यहाँ, तो इसके साथ वो क्लिप ऑन हो जाता है। तो आपको बिना लॉक तोड़े इस चीज़ को निकालना है और यहाँ पे हमें चीज़ कुछ डालनी है जिससे ये रेटल करना बंद पड़े। तो यहाँ पे गाइस हम लगाएंगे बी टाइप रबर, जो मैंने मेरे डोर को आइसोलेट करने के लिए लगाए थे। वो मेरा पास थोड़ा लेफ़्ट ओवर बचा था तो उसका यूज़ करेंगे हम। तो इसको लगाना है, ट्यूब साइड टेप से चिपक जाएगा यहाँ पे। उसी सेम रबर के छोटे छोटे टुकड़े करने हैं और इसको ये जो स्पेसर्स जगह है ना खाली, जहाँ पे ये रह जाएगा वहाँ पे भी चिपका देना है ताकि वो हर एक नॉइस को एलिमिनेट कर सके। तो मैं इसको लगाता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ मैंने कहाँ कहाँ लगाया। तो मैंने इसे छोटे छोटे पीस करके हर एक जगह पे लगा दिया है ताकि वो कोई साउंड को आने ना दे और वो हर एक साउंड को एलिमिनेट कर दे। एंड देन जस्ट कुछ करना नहीं है, इसको इसके ऊपर रखना है एंड पहले पीछे के साइड से लगाना है बिकॉज यहाँ पे हुक है। तो पहले ये पीछे के लॉक लगेंगे सबसे पहले, उसके बाद ये आगे के। तो इसको सिर्फ आपको नॉर्मल लगाना है जैसे निकाला था। दिस इज़ द आर्मरेस्ट आफ्टर द इंस्टॉलेशन। आप देख सकते हैं थोड़ा टाइट फिट है बट या ये जो आवाज़ आती थी ना यहाँ से रेटलिंग की इनके बीच से, वो सारी जा चुकी है। इवन व्हेन यू प्रेस द आर्मरेस्ट नाउ you will don't find any kind of rattling noises. So yes, this thing is work and आपको कोई कॉस्ट नहीं आ रही है कुछ भी। आपको रबर आइसोलेशन इसके बीच में डाल देना है एंड इट विल वर्क फ्लॉलेसली। या तो गाइस इंडियन कार मोड की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू इंडियन कार मोड्स एंड प्लीज़ डू कमेंट योर थॉट्स।